दिन गोटाइर टॉप हेडलाइन को स्वागत करुछि मु सुश्री। आसंत देखिनेबा आज दिन गोटाइर टॉप खबर गुडी कौन रहिछि। नंबर 1 रे आज लिंगराज मंदिर रे सुरक्षा जांच करिबा पई मॉक ड्रिल करिवे 5 जणिया एनएसजी टीम। 18 रे पुरी जगन्नाथ मंदिर रे मॉक ड्रिल हेबो। नंबर 2 रे आहुरी बढ़िबो ताती। दक्षिण उपकूल जिल्ला गुडी करे 40 डिग्री टपिबा पारद। 19 ରୁ 24 तारिख मध्य रे काला बैसाखी हेबार संभावना। नंबर 3 चिंता बढ़ेलाणी महाराष्ट्र फिरंता 3 दिन रे 2 जण कोरोना आक्रांत चिन्हट। नंबर 4 रे गंजाम रे धान किणा केलेंकारी 10 जण हेले चाकरी रुबिदा 6 जण हेले निलंबित। नंबर 5 रे कोरोना ने सरकार कराइले सतर्क। अन्य राज्य रे कोरोना संक्रमण को देखि गाइडलाइन जारी। नंबर 6 रे बेंगलुरु महिला विरुद्ध रे मामला रुजु कले जोमाटो डिलीवरी बॉय। नंबर 7 रे ओडिशा रे 17टी सेंटर रे JEE-2 मेन परीक्षा अनुष्ठित हेउछि। नंबर 8 रे विधानसभा अचल आज भी आरंभ हट्टगोल 11:30 जाए गृह मुलतवी। नंबर 9 रे कमिबो डीजेल और पेट्रोल दर। सांसद रे एपरी संकेत देले केंद्र सरकार। नंबर 10 रे राज्य रे चिन्हट हेले आ 65 जण कोविड पॉजिटिव। 3,38,323 रे पहुंचिला आक्रांतक संख्या। नंबर 11 रे अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण को भेटिले अपराजिता षडंगी। नंबर 12 रे महंगा हेबो एसी 5 ରୁ 8% वृद्धि पाइब दर। नंबर 13 रे एसबी मेडिकल सर्जरी विभाग छात्र फैन खसी गुरुतर होई पड़िथिबा महिला शेष रे आखि बुझिले। नंबर 14 प्रेमिका संजना को विवाह कले स्टार क्रिकेटर जसप्रीत बुमराह। नंबर 15 रे सोशल मीडिया रू विदाय नेले आमिर खान।